वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाँ मोहम्मद असकर त्रेली, तो समय पे मेरे यूट्यूब चैनल पंजाबी भाई पी के। तो ये आए वेखो कां बड़े दिन ते जड़ा मैं पिल्ला बताऊँ, मैं तुम किसी के कां भी खाने यार। इतने हो गया साढ़े को फौत की एक तो मोहम्मद हुसैन त्रेली फौत हो गया। अल्लाह पाक उन्होंने बेस्तां जा दे यार, बेचारा उत्थे गया काम करन की ना है उदा गुजरात, तो उत्थे बेचारे को होया अटैक, तो ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਵਫਾਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਈ ਖਤਮ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਤਮ ਹਾਈ। ਇਹ ਮੁੜ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਖਤਮ ਕੀਤਾ, ਚਾਵਲ ਵਗੈਰਾ ਬਣਾਏ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਮੁੜ ਉਹ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਸੱਟਣ ਕਾਵਾਂ ਨੂੰ ਨਾ, ਤੇ ਇਹ ਕਾਂ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਹ ਆ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਹੈ। बड़े जड़ा ना आलम है कुल सुने आई बई इन्हों की बहुत उम्र होंगी है। कावां की जी ना उम्र बहुत ज़्यादा होंगी है। कोई कां अल्लाह जाने हज़रत आलम है दसेंदा पिया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वेले दा नबद होवे तो मरदे तो एडे है नहीं कोई ना, जितने आप मैंने बहुत घट मरते हैं कां। तो मैं चलो अज बिरावां नूं कां भी खा लीए। ये ना अगले दिन मैं एक वेख्या यूट्यूब ते उत्थे ना ये बहुत ज़्यादा टॉपिक सर्च हो रही है, यानी कि बड़ी ज़्यादा मिलियन तकरीबन ये ध्यान पे। तो मैं चलो असा भी करते वेख लीए यार। हूँ इन्होंने चावल सट्टन डरते एक तो बहुत यार। तो बहरहाल एक चीज़ इन्हों की मैं वेखी, जितना इन्हों का इतफाक है ना कावां का, अगर इंसानों का इं इतफाक हो जाए तो ये चोरियां डकैतियां जड़ियाँ होंदियां पे ये ख़त्म हो वैसे भाई। एक कां बंदा फदे ना तो ये सारे कट्ठे होते आ जाते हैं, चां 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 लेंदे। तो हुण जड़ा ना ये साढ़े इलाके वाले, अगर जिवें साढ़ा इलाका की पूरे पाकिस्तान वाल मुतहद हो जाए तो साढ़े कोल चोरियां डकैतियां ये ख़त्म हो जान। दुआ यही वेख लो, अगर पूरी कौम मुतहद हो जाए, ये जिमें कां मुतहद हो बैठन तो मुतहद हो तो कोई अच्छा जहा हुक्मरान ही लैते आ सकते हैं। अच्छा हुक्मरान तो मुराद ये है भाई इक्के नूं वोट देवन जिहड़ा मुल्क दा सोचे, कोई भी होवे। असल असां फुट फुट ते मरदे, तो साढ़े नाल ते कां सियाणे नहीं ते वेखो कट्ठे हो ते बैठे तो मजाल है वो जड़ा ना फुटते होण। असां फुट फुट ते मरदे, कदी कोई किदां ही कोई किदां ही, कदी नून वोट दे, कदी PTI नूं दे, कदी किसी जमान नूं दे, कदी किसी जमान नूं दे। इतफाक ना होया तो साढ़े मुल्क का हाल तुहाडे सामने ही है। इस तरह बेहतर यही है जड़ा ना एक हुक्मरान अस चुनिए, एक नूं चुन ते उसे मगरों लग जाइए, उन्होंने वोट देविए तो साढ़े मुल्क की अल्लाह करे तकदीर बदले। अच्छा मैं साड़ी कौम मुतहद हो तो कोई अच्छा वज़ीर आज़म लैते आ सकती है। बस असां जड़े है ना ये कौम बने नहीं है, असल गल है जल्द एक कौम बन गया ना तो इंशाल्लाह असा ही मुतहद हो वैसा। हर पास लड़ाइयाँ झगड़े अरूज थे तो साढ़े नाल ते कां सियाने नहीं दे वेखो। तो ये नाल ही तुसीं दिओ मैनूं इजाज़त दा, इंशाल्लाह मिलने हैं अगले व्लॉग दे नाल। तो उम्मीद करे कि असां ही मुतहद हो तरसां ते एक मुठ हो तरसां, उहदे विच साडा ही फायदा होसी ते पूरी कौम दा फायदा होसी। हाँ उड़ गए यार।